या देवी सर्वभूतेषु रोजो भेंट करा देता विद्यारूपेण संस्थिता या देवी सर्वभूतेषु नमो नमः। एगो भक्त बड़ी भाव से माई के दरबार में जाके कहता है कि हमके बना ला माई, कि हमके बना ला माई, अचरना के भूलो बैठावता नेवता जवना करना कबूल हो। भक्ता के ए माई, माइयों के माई हो, पुत्रों के माई हो, एक भक्त के सभा में लाज बचाओ माई। कहता कैसे कि हमके बना लो माई, ओ